नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी को पता हो गया कि दिल्ली पुलिस का एचसीएम का जो टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम था उन सभी स्टूडेंट का रिज़ल्ट जारी हो चुका है। लेकिन आपको पीडीएफ एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिलता है, लेकिन बहुत से स्टूडेंट डाउनलोड नहीं कर पाए। ठीक है, तो यहाँ पर पीडीएफ कहाँ पर आपको मिलेगा, किस तरह से आपको रिज़ल्ट को चेक करना है, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। किस तरह से आपको आसानी से पीडीएफ मिल जाएगा, बिना आपको इंटरनेट भी आपका खर्च नहीं होगा, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की भी आवश्यकता नहीं है। आसानी से आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आपका रोल नंबर, सारी डिटेल्स आपको मिलेगी, आप आसानी से चेक कर सकते हो। ठीक है, वो कैसे आपको चेक करना है, यहाँ पर आपको मैं सबसे पहले रिज़ल्ट दिखा दूँ। आप यहाँ पर रिज़ल्ट देख सकते हैं। जब आपको बताया गया है कि रिज़ल्ट में यहाँ पर रिक्वायरमेंट ऑफ द पोस्ट ऑफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल इन दिल्ली पुलिस एग्जामिनेशन 2022, आप रिज़ल्ट टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर बेस्ड फ्रॉम आप 17/10/2023 को 19/10/2023 एड टू गैलेटिन आपको असिस्टेंट सेंटर नियर मी अब मेट्रो पुलिस, आपको यह एड्रेस दिया गया है। ठीक है, यह आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको जो रिज़ल्ट जारी किया गया है, जिसमें आपको यहाँ पर फर्स्ट में रोल नंबर दिया गया है, साथ ही आपको यहाँ पर बताया गया है रोल नंबर के साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं, या आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, फॉलोइंग द आर द रोल नंबर ऑफ द कैंडिडेट क्वालिफाइड टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर बेस्ड। ठीक है, यहाँ पर आपको दिया गया है पूरा रिजल्ट, आपको पीडीएफ में यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, 25 पेजेस का ये पीडीएफ है। आपको कहाँ से मिलेगा, वो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप पर जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा आसानी से। जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस पर क्लिक कीजिए, डायरेक्टली पहुँचिए और वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप डिस्क्रिप्शन में जाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा, वहाँ से भी जा कर के आप आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आसानी से आपको पीडीएफ मिल जाएगा। चेक करने के बाद भाई एक छोटा सा लाइक अपने छोटे भाई के लिए करते चलिए, क्योंकि यहाँ पर यार जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो होगी वो आपको टाइमली प्रोवाइड करते रहेंगे और टाइमली आपको अपडेट्स मिलता रहेगा। तो आज की वीडियो में छोटी सी जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो आप लोग यार चेक कर लीजिए भाई, एक छोटा सा लाइक सब्सक्राइब करके चलिए भाई को। आपका प्यार और सपोर्ट हमें मिलता रहेगा, तो आगे हम भी आपकी तरह कुछ ना कुछ आपको सफलताओं की दुआएं मांगते फिरेंगे और आपको कुछ ना कुछ सीढ़ियों की आगे मंजिल देखने को मिलेगी फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।